अमरीकी रियासती सेक्रेटरी माइक पॉम्पियो ने अतवार के रोज़ बताया कि यमन में बागी गिरोह हूसी को दहशत गर्द के तौर पर मुतन कर दिया गया है जो दुनिया के सबसे बदतरीन इंसानी हालात पैदा करने का जिम्मेदार है डोनाल्ड ट्रंप के महज दस दिन के बाकी मियाद में लिया गया यह कदम अगले हुकाम के लिए मामला पेचीदा कर सकता है जो ईरान के साथ सिफारती रबे के लिए तैयार है जूथियों का मददगार है ये मुतयन के जरिए दहशतगर्द तंजीमल्वा यानी हूती को सरहद के दोनों तरफ आबादी तमीरत और तजारती ख़दात पर हमला करने का जिम्मेदार ठहराने के लिए किया गया है इस बयान में माइक पम्पियो ने हूतियों का नाम लेकर बताया कि हूतियों ने यमन को गैर इस्तकाम करने और कई मजलूमों का कत्ल करने के साथ यमनी आवाम को अमन परस्त जिंदगी से महरूम कर दिया है उन्होंने तीस दिसंबर को यमन के हवाई अड्डे पर हुए हमले की भी निशानदेही किया इसमें सऊदी अरबिया से हिमायत याफ्ता यमन हुकूमत के छब्बीस अफराद हलाक हो गए थे जिसके लिए हूथियो को जिम्मेदार ठहराया गया ये मुतयन हूथियो को माली खुराकी तेल वगैरह के ताउन में रुकावट पैदा करने में अहम होगा पॉम्पियो ने जोर देते हुए बताया कि ये मुतयन नौ जनवरी यानी अगले हुकूमत के एक रोज़ पहले बासर हो जाएगा हालांकि इंसानी इससे इंसानी मदद फराहम करने में कोई रुकावट नहीं पैदा होगा इसके लिए तमाम आलमी इंसानी हकाइक की तनजीमों से बातचीत किया जा चुका है